आप चीते जैसे भाग के क्या फ़ायदा जब आपके सामने ऐसा कुछ कछुआ जैसे ट्रेन भाग रहा हो। ये है गुवाहाटी और गुवाहाटी का कॉलोनी बोलता है इसको, अनुराधा कॉलोनी बाज़ार है ये। तो यहाँ पे एक रेल क्रॉसिंग है, ये जो है रेल क्रॉसिंग है। तो हमेशा ऐसा ही होता है, मतलब एक ऐसा ट्रेन आता है कभी कभार, मतलब कछुए जैसे भागता है, धीरे धीरे चलते रहते। और जितने भी इंसान हैं पीछे, अपने जितने भी काम धंधा है, कोई किसी का बीमार है या फिर किसी को इमरजेंसी कहीं पे जाना है, यहाँ पर आके स्लो हो जाता है। ये दिक्कत शायद हमारे देश में कोई सॉल्व नहीं कर सकता, तो कोई क्या ही बोल सकते हैं भाई। देखो गाइस।